अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज हमारे पास है एचपी का लैपटॉप। आज ये है 9470 अलाइट बुक है इसकी एचपी की। इसकी हार्ड डिस्क प्लेस करेंगे। ये आपके सामने इसकी अब इसको मैंने ओपन कर लिया है। सबसे पहले इसकी बैटरी रिमूव की, बाद में इसकी साइड पे इसका कवर रिमूव किया और इसकी हार्ड डिस्क जो रिप्लेस कर रहे हैं हम। इसको पहले लगी थी 320 GB और तोशिबा कंपनी की थी। अब इसको सीगेट की 500 GB जो हार्ड डिस्क वो इसके अंदर इंस्टॉल करने लगे हैं। इसका मेथड आप समझेंगे तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम आप अपनी हार्ड खुद कर सकेंगे, इसको रिप्लेस कर सकेंगे। ये देखिए, आप दूसरी हार्ड मैंने रिमूव कर दी है। अब सीगेट की हार्ड इसमें लगा रहे हैं। चले मैं इसका आप सेटअप करते हैं। इसको लगा के बाद में इसको विंडो इंस्टॉल करेंगे, आपके साथ सब कुछ शेयर करते हैं। देखते रहिए वीडियो को। और जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है चैनल सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाली लेटेस्ट अपडेट आसानी आप तक पहुंच सके।